खाला पेश फरमाएं। मोहतरम मजीद बेदार साहब, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاضرین اکرام، زندہ دموں کی یہ علامت ہوتی ہے کہ وہ اپنے معاشرے میں، اپنے سماج میں، اپنے اطراف و اکناف میں اہم کارنامے انجام دینے والوں کا نہ صرف استقبال کرتی ہے بلکہ ان کی تہنیتوں کے ذریعے نئی نسل کی آبیاری کرتی ہے۔ آج کی یہ نشست در حقیقت اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ ممتاز دانش صاحب کو ہم اس دور سے دیکھ رہے ہیں 62 میں جب ہم طالب علم تھے، مڈل اسکول کے طالب علم تھے، اس وقت سے ہم جس انداز سے دیکھ رہے ہیں، جو رکھ رکھاؤ اور اس کے ساتھ شعر و ادب کی نمائندگی کا حق ادا کر رہے ہیں، وہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ حاضرین کرام، آج کی اس نشست میں علامہ اعجاز فاروق صاحب کی موجودگی میں مجھے دل خوشائی کا موقع دیا گیا، ادھر حقیقت میرے لیے اعزاز ہے۔ جب میں نے آپ سے فرمایا تو آپ نے کہا کہ ایک پروفیسر، ایک یونیورسٹی، اور میں کہا تو میں نے جواباً کہا میر تقی میر اور اقبال غالب لازمی ہیں، ان کو ہم پڑھاتے ہیں۔ ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیتیں دی تھیں جس کے نتیجے میں آج ہم نصاب میں، سلیبس میں ان کو پڑھاتے ہیں۔ حقیقت میں خدا داد صلاحیتوں کا بندے میں ودیت ہونا اور ان صلاحیتوں کا صحیح انداز سے استعمال ہی وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بندے کے وقار کو بلند کرتا ہے۔ ایسے ہی چنندہ اشخاص میں ممتاز دانش کا شمار ہوتا ہے۔ وہ نہ صرف خدا کی ودیت کردہ شاعری کی صلاحیت کو شعر و ادب کے ذریعے اور اہل بیت کی مدد کے ذریعے، اس کے علاوہ غزل کی وہ روایت جو ہماری زبان کی امتیازی خصوصیت ہے، اس روایت کو بھی آپ برتتے رہے ہیں، اور نہ صرف طویل عرصے سے شعری سفر جاری رکھنے کے باوجود صوفیانہ مزاج کے مالک ہیں، کہیں چھپتے نہیں چھپتے۔ یہ خصوصیت نقد کے شاعروں اور ادیبوں کی رہی ہے کہ شمالی ہند کے بڑے بڑے شعرا بھی آئے، لازمی ہے ہمارے پاس ایسا ایسے جواہر ہے۔ میں سبھی اورنگ آبادی کا نام ہی لے لوں، زندگی میں کبھی اپنا کلام کسی رسالے میں نہیں چھپا رہا، مگر ایک نگینہ ہے لگن کا۔ کہنے کا مطلب یہ کہ جنوبی ہند کی سرزمین کی یہ تاثیر ہے کہ اس سرزمین میں زندگی گزارنے والے شاعر اور ادیب شہرت کے پیچھے نہیں دوڑتے، بلکہ شہرت ان کے پیچھے دوڑتی ہے۔ ایسی اہم شخصیات ہیں آپ کے ہمارے درمیان ممتاز دانش صاحب ہیں۔ دیکھا جائے تو شاعری کے توسط سے غزل نے کئی رنگتیں بدلی، کئی انداز بدلے، کئی روایتیں شامل ہوئی اور موضوعاتی کیفیات بھی شامل ہوئی۔ کبھی رنگین غزل لکھی گئی، کبھی غزل مسلسل لکھی گئی، کبھی ترقی پسند غزل آئی، کبھی جدیدیت کی غزل آئی، کبھی ماں باپ جدیدیت۔ یہ تمام طریقے، یہ تمام تجربے اپنی جگہ مسلمان، لیکن غزل اور غزل کا ٹھاٹ باٹ اور اس کا مزاج اتنا اعلیٰ و عرفہ
दुनिया में बेशुमार ज़बानें हैं और हर ज़बान से शायरी की जाती है। अरबी उम्मुन निसान है, अरबी में भी शायरी होती है। हमारा उर्दू शेरी विरसा, तमाम शेरी इस्लाम फारसी से लिए गए हैं, फारसी में भी शायरी की जाती है। वो तो वो जिस मुल्क में हम बसते हैं, अदीम ज़बान संस्कृत, इसमें भी शायरी होती है, हिंदी में भी शायरी होती है, मगर ये ज़ात उर्दू के गज़ल के मिजाज को हासिल है कि दुनिया के किसी खत्ते में भी किसी भी ज़बान का मुशायरा मकबूल नहीं होता, उर्दू ज़बान का मुशायरा मकबूल होता है। चाहे आप लंदन में जाइए, चाहे स्विट्ज़रलैंड में जाइए, चाहे शिकागो में जाइए, चाहे डेनमार्क में जाइए, उर्दू मुशायरा कामयाब होता है। उसकी वजह क्या है? उर्दू शायरी को सूफिया कलाम ने, बुजुर्गान दीन ने अपने खून से सींचा है। गजल की शायरी अगर आप देखें, इसके मजाजी का भी हुस्न शामिल है और इसके हकीकी की खसूसियात भी शामिल है। उनका सबूपाना गजल का अंदाज भी है और उसके साथ साथ दुनियावी मामला भी है, मसायल का जिक्र भी है और उसके साथ साथ अलायम का जिक्र भी है। गजल एक ऐसी सिंफ है, अगर आप गजल की शायरी के किसी एक शेर को निकाल लें, उसके खवाफी और अदीब हटा दें, बमुश्किल तमाम पाँच छः अल्फाज में पते की बात तखय्युल, उसमें जो है हुस्नकारी ज़बान और इजहार की सलाहियतें पायवस करना बहुत मुश्किल काम है। पाँच छः अल्फाज में हस्ती अपनी हटा कीजिए, ये नुमाए शराब कीजिए, कीजिए कीजिए निकाल दीजिए, क्या बाकी रहा? मगर अल्लाह ने इस गजल के तवसुत से शायरों के मिजाज में वो सलाहियतें पैदा कर दी हैं, क्या दुनिया की हर ज़बान के मुकाबले में उर्दू गजल की शायरी अपने इम्तियाज पर है। उस गजल की शायरी और उस शायरी को फरोग देने वाला इस दखन का बादशाह, इसने कुतुबशाही सल्तनत की हुक्मरानी संभाली और गजल की शायरी को भी फरोग दिया। कुलिया के खुली पढ़िए, उसमें हर रंग की गजलें आपको मिलेंगी। क्यों? गजल में इतनी उसत, गजल की शायरी उसके लबो लहजे और उसके तहत मौजूआत के तनवो के बाद और गजल ने हर दौर में न सिर्फ दूसरी शेरी असनाब से अफसानियत रखी है बल्कि अपनी इंफरादियत को भी बरकरार रखा है। एक दौर ऐसा आ गया था कि समझा जा रहा था कि गजल खत्म हो गई और नज़्म का दौर शुरू हो गया। एक बात गिरे आजा प्रताप हुसैन हाली, मोहम्मद हुसैन आजाद, शिवली रोमानी, फिर उसका ब्रिज नारायण चकबस और जब्बार जैसे शायर, अकबर इलाहाबादी जैसे शायर पैदा हुए तो ये महसूस किया जाने लगा कि अब गजल का चल चला उसका जमाना आ गया। लेकिन फिर एक नए अंदाज से गजल की करवट बनती जाइए कि आपके जिंदगी के तमाम मसाइल और आपकी कर्नाक हकीकतों को गजल में शामिल करने का अंदाज शायर लाजमी है। इधर के शायरों के तवसुत से बात करूंगा क्योंकि मुमताज दानिश की फितरत गजल से शुरू हुई है। और अगर अल्लामा ने बड़ी अहम बात कही जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि अगर जिस तरह से मीर अदीस ने गजलें भी लिखी थी लेकिन अहले बैत की सना व सिफत में पूरी जिंदगी सर्व करती तो वो मर्सी के मशहूर शायर करार दिए गए। अगर मुमताज दानिश भी सिर्फ गजल पर अपना वस्त
सर्व करते तो हैदराबाद के नामवर शोरा में इसलिए शुमार किए जाते इनको, इनमें अरूज से वाकते थे, तख्ती से वाकते थे, शेरी लहजे से वाकते थे और अपनी गजलिया शायरी में वो कैफियत को नज़्म करने का सलीका रखते हैं जो इंसान को खुदा ने बल्कि मैं बता रहा था कि खुली कुतुब शाह के दौर से ही 1611 ईस्वी में इंतकाल हुआ, 400 साल का दौर गुजर चुका है और वो शायद हर नक्काश ने हर मौके ने उसके बारे में मुख्तलिफ बातें की क्योंकि उसने 12 प्यारियों पर भी नजर नाई नंदी कौली सौली छबेली अलबेली सब पे नजर लिखी है। मगर देखिए शायर का कमाल, गजल के रंग में गजल के अंदाज में जब वो खुदा की सिफात और खुदा की खसूसियात बयान करने के लिए आता है तो उसने एक शेर लिख दिया, पूरी उर्दू दुनिया में नामवर हो गया, मना जा क्या शेर है मेरा शायद प्रोग्राम सुनना मूल कर कि जैसे सुमन मन या समी क्या हुआ यह शेर ये मेरे शहर को इस तरह भर दे जिस तरह समुद्र में मछलियों को जो रखता है। आज हैदराबाद वो खसूसियत से वापिस था तो शायद वो पैगंबराना खूबसूरत लिखती है, पैगंबराना सलाहियत लिखती है, वो न सिर्फ अपने दौर का आकाश होता है बल्कि अपनी शायरी के जरिए आने वाले जमाने की चाक को भी अपने अशआर में समझता है। इस अंदाज को यूरोपियन कल्चर में फ्यूचरोलॉजी कहा जाता है और फ्यूचरोलॉजी एक सब्जेक्ट है जो निसाब में शामिल है, हमारे हिंदुस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में ये सब्जेक्ट है ही नहीं, लाजमी है। मौलाना महारी ने गजल का शेर लिखा, शेर है गजल का, अपने जूतों से रहे सारे नमाजी होशियार एक साथ चले जाते हैं खिजर की सूरत। जूते चुराने का जो मामला है उसकी अक्कासी हो गई और शेर का शेर हो गया, शेर भी गजल का, तो गजल के तवसुत से न सिर्फ मसायल बयान हो रहे हैं वारदात खनबी भी बयान हो रही है। हद ये कि अगर मीर वो शेर नसर में लिखते थे तो कुफर का फतवा साजिर हो जाता, मीर के दीनों मजहब के कैपूत से होके उनने तो हसका खाचा दायर में बैठा कबका कर इस्लाम किया कुफरिया कलमा पढ़ा। मगर गजल की मानवियत गजल की लफ्जियाती कैफियत नहीं है, खूबी है कि वो हर खराबी को भी नुमाइंदगी देती है, ये गजल का इम्तियाजी वस्तु है। मैंने कुछ गजलें मुमताज दानिश की देखी, अगर आप ये कहें कि ये रिवायती गजल है तो मैं उसको मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। उन्होंने गजल का अंदाज रिवायत से लिया है, रिवायत से अंदाज लेकर जदीद अंदाज को उसमें शामिल करके नई लफ्जियात को भी उसमें शामिल किया, ये उनकी गजल की इम्तियाजी खसूसियत है। यह हर दौर में होता है कि गजल का शायर वो तमाम बातें अपने दो मिसरों में अदा कर देता है जिसके लिए हजारों सफात की जरूरत होती है, तनबिहार इश्तारे तशबिहार ये तमाम चीजें ये तमाम अलायम गजल के सामने खुले रहते हैं। दकन का एक शायर हालात हाजरा पर इशारा देते हुए गजल का शेर लिख रहा है, मुलाजा गजल ने उसने कहा, वतन की सरहद पे गोलियों से हमारे सीने हुए थे चलनी, वतन की सरहद पे गोलियों से हमारे सीने हुए थे छलनी, हम ही को तारीख भूल जाए हमारी किस्मत पे बस यही था। क्या आदमी है, क्या कैफियत है, और जो लोग जिद्दोजहद आज़ादी ने अपनी कुर्बानियाँ दी हैं उनको नज़रअंदाज करने का ज़माना आ गया है और उसको गजल के शेर में बयान, और जो हालात हैं
पनाह निजामी कानपुरी ने गजल के जरिए गजल के शेर एक तिश्ता लफ्ज में बढ़ के जो सागर उठा लिया हर बुधवस में मैं कहता सर पर उठा लिया। क्या कमरे की बात, क्या अहम बात, क्या उर्दू शायरी में गजल एक ऐसी सिर्फ है उसमें तसव्वुर भी है, उसमें फलसफा भी है, उसमें रिंदी भी है, उसमें मुफक्किराना अंदाज भी है और उसके साथ साथ फख्र फाखे की खसूसियत, ये फख्र फाखे की खसूसियत भी है और शायद ये तक कह देता है फैजाए बूम भी टूटे तो हुआ पैदा। आप अपने आप में वो सलाहियत पैदा कीजिए कि अगर उल्लू का अंडा भी टूट जाए तो उसे उल्लू ना पैदा हो, सलाहियत वाले लोग पैदा होगा। ये सलाहियतों का हिसाब गजल की शायरी, दकन की शायरी में आप देखेंगे तसव्वुर का अंदाज भी है और उसके साथ साथ इसके मजाजी का अंदाज भी है। अली औरंगाबादी शहर औरंगाबाद के जो हमारे इलाके का एक हिस्सा था, उन्होंने गजल को सजाने संवारने में और गजल के सफर को दकन से शुमाली हिंद ले जाने में बड़ा अहम कारनामा वरना शुमाली हिंद में साफ फारसी में शायरी कहते थे। हद ये कि वही दिल्ली पहुंचने के बाद क्या हातिम जो दिल्ली के मायाबाज मुमताज शायर थे उन्होंने अपने फारसी दीवान का नाम दीवान हातिम रखा। बली के जाने के बाद देखा कि उसकी उर्दू शायरी पॉपुलर हो रही है, मकबूल हो रही है तो उन्होंने बदल कर उर्दू शायरी की और उर्दू शायरी के मजमूने का नाम दीवान ज़ादा हातम। अब लगा कि अंदाजा मैंने उर्दू को अभी बच्चा समझ रहे हैं शाह हातिम, मगर दखल की सरजमीन से देखिए किस अंदाज से उर्दू में दुनिया की हर जबान का लफ्ज इस तरह खप जाता है कि महसूस होता है कि वो उर्दू का ही लफ्ज। टुक वली की तरफ भी एक निगाह, टुक मतलब है टुक वली की तरफ भी एक निगाह सुबह से मुंतजर है दर्शन का। दिल आ गया मैं कैसा नगी नगी तरह कर दिया गया। ये उर्दू शायरी का उर्दू गजल का कमाल है कि दुनिया की हर जबान का लफ्ज हमारी गजल की शायरी में मौजूद है और गजल की शायरी में उसका निखार पैदा होता है, उसकी खूबी और खसूसियत बढ़ती है। तो मैं बता रहा था कि मुमताज दानिश ने रिवायात से इनराब नहीं किया, गजल की रिवायती खसूसियात को अख्तियार किया है और उससे इस्तेफादा करते हुए असरी की हिस्सियत को भी अपनी शायरी के इजहार का वसीला बनाया। लाजमी है कि वो रंगीन गजलें, वो गजलें जो मीर की खसूसियात हैं, वो गजलें जो मीर के बाद तब्दीली का जरिया बनी और गालिब ने पहली मरतबा गजल में गुस्तों इसके मामलात को हटाकर हकायक से नजरें मिलाने की कैफियत गजल में पैदा की। लाजमी है उन्होंने जब कहा कि आदमी को भी मैसर नहीं इंसान बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मैसर नहीं इंसान होना। डिग्रियां मिल रही हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियां मौजूद हैं, बड़े बड़े इदारे मौजूद हैं, लेकिन आज भी इंसानियत गायब होती जा रही है। आलमी सतह पर एक हालात पैदा हो रहा है। ये शेर गालिब का है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पर लिखा हुआ है, उसका अंग्रेजी तर्जुमा मौजूद है। शेक्सपियर का शेर लिखा हुआ है क्योंकि गालिब ने गजल के शेर के जरिए वो कैफियत पैदा की, वो कैफियत पैदा की, गजल की एक इम्तियाजी खसूसियत है। मैं बता रहा था कि मुमताज दानिश ने
गजल की रिवायत से भरपूर इस्तेमाल किया। आज के दौर में गजल की नई रूनुमाई हो चुकी है, मतलब रूनुमाई इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, मौजूदाती कई तब्दीलियाँ आ चुकी हैं। नीली गजल, पीली गजल, काली गजल, दहखानी गजल, किसानी गजल, आजाद गजल, ये गजल के मुख्तलिफ अंदाज आज के दौर में राय हो चुके हैं। मजहर इमाम ने गजल के अफाइल, गजल के अरकान जो मुख्तस हैं, चार चार रुकन के बजाय एक मिस्र में तीन रुकन, एक मिस्र में पांच रुकन, इस तरह से उन्होंने आजाद गजल की बुनियाद रखी। लोगों ने सोचा कि क्यों ना और तजुर्बे किए जाए, तो दुनिया में तमाम खराबियां फैल रही हैं, तो ऐसी गजल लिखी जाए, उसका नाम दिया गया काली गजल। पीली गजल, आदमी बीमार हो तो पीला पड़ जाता है, सारी इंसानियत बीमारी का शिकार है, तो उसके लिए पीली गजल। तो बहरहाल गजल के ये मुख्तलिफ अंदाज जो गुज़िश्ता चंद सालों में उर्दू दुनिया में आम हुए हैं, ये तमाम नए तजुर्बात से मुमताज दानिश की गजल बेनियाज है। बड़े शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने ऐसे बेहुदा किस्म के तजुर्बों को पसंद नहीं किया, हम मुबारकबाद देते हैं कि आपने रिवायत का इस्तेहसाल नहीं किया। आज हमारी दुनिया में इंसानियत का इस्तेहसाल और अकाल का इस्तेहसाल और आपकी तवानाइयों का इस्तेहसाल हो रहा है। मुलाजिमत मिल जाती है, छः छः महीने तक सैलरी, कॉलेज में मुलाजिमत मिल जाती है, वादा तो होता है गवर्नमेंट स्किल देंगे, 14,000-15,000 देके भाग देंगे, क्या करेंगे? इस्तेहसाल है। ये इस्तेहसाली दौर में जो गजल लिखी गई उसके लिए उन्होंने काली गजल का नाम रखा। तो बहरहाल दानिश मुमताज दानिश की दानिशवरी का ये तकाजा है कि उन्होंने नए तजुर्बों को इख्तियार नहीं किया, क्यों? कि वो नए तजुर्बे लाजमी है तरक्की पसंद मुसन्निफीन के जरिए और अनुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन के मुसन्निफीन के तवज्जो से 1936 से जो सिलसिला चला है ये के बाद भी गिरे। गजल में मुख्तलिफ कैफियतों को शामिल किया जा रहा है, हिजरत का कर, शऊर का कर, और न जाने कितने कर्म जो है गजल की शायरी का वसीला बनते जा रहे हैं। मुमताज दानिश ने अपनी दानिश मंदाना सलाहियतों का इजहार करते हुए गजल की रिवायती खसूसियत का लिहाज रखा। उनकी लफ्जियात न तो पेचीदा हैं, न अरबी और फारसी आमेज हैं, उनके दौरे हाजिर के तकाजों की मुमासिलत और उसकी पूरी तरह नुमाइंदगी करते हैं। लफ्जियात में बाद में आज का शायर, आज का उस्ताद जो फारसी से नावाकिफ हो, अखबार के किसी शेर को पढ़ने के लिए कहा जाए तो डगमगा जाएगा। और बाद लोगों ने ये भी लिखा है कि अखबार दरा हकीकत जेर जबर पेश के शायर, क्योंकि उसके पास जाते हैं और अखबार ने जबान के इस्तेमाल के बारे में एहतियात नहीं बरती, जबान के इस्तेमाल के बारे में गालिब के पास, आली के पास गाली है, असल लफ्ज कोई एक लफ्ज एक ही अदायगी के साथ हो सकता है, वो चम्मा भी बांधते हैं, शमा भी बांधते हैं, नशा भी बांधते हैं, नशा भी बांधते हैं, नशा है मैं को तालुक नहीं पैमाने से, नशा पिला के तो एक जगह नशा बांध रहे हैं, कहते नशा बांध रहे हैं, तो आम आदमी परेशान, सही लफ्ज का है, क्योंकि अखबार पहले जबान नहीं थे, पंजाबी थे और वो अपने नाम को खुद इकबाल बोलते थे। मगर हम मुमताज दानिश की गजलों का मुताला करें तो जबान की कोई सखालत नहीं, जबान की लफ्जियात का साफ सुथरा अंदाज और लफ्जों की बंदिश ऐसी एक लफ्ज दूसरे लफ्ज से बेबस और खाफिये के साथ रदीम का इंतजाम इतना है कि हर
गजल का शेर काफिया और लतीफ के साथ मानवियत का एक पाइकर बन जाए। हाजरी ग्राम गजल की शायद में क्या बनाया तजुर्बा किया है, उसको कहा गया परसोनिफिकेशन, उर्दू में उसको पाइकरियत कहा गया, यानी लफ्जों के जरिए पाइकर तलाश के कई तजुर्बे हो दगन के कई शायरों ने इस पर इजारे ख्याल और सियासी माशी माशरती इंसानी ज़रूरतों को पेश करने के लिए गज़ल की शायरी में ये तमाम चीज़ों को शामिल किया है। क्यों कि गज़ल की शायरी पर ये इल्ज़ाम ना हो कि वो 1400 साल पुरानी है, जबकि हज़रत अमीर खुसरो ने जब गज़ल लिखी थी जिहाले मिस्की मकुत आबुल दोराए नैना बिताए बीतिया, आधा मिसरा फारसी का है आधा आज की उर्दू का है, तो उन्होंने उस तरह शुरू किया था और उसके बाद जो तसलसल बढ़ता गया, जो तसलसल में इजाफतें होती गईं, हर किस्म के मौजू को बल्कि दुनिया का हर मौजू गजल की शायरी में आपको दिखाई दे। इत्तेफाक एक लतीफा आपके सामने पेश करूँ, मुझे 20 साल औरंगाबाद में मुलाजमत का मौका मिला। हमारे जो प्रिंसिपल थे वो मैथमेटिक्स के थे और वो शेर उजम का बड़ा सुथरा लॉ पढ़ते थे, सिकंदर अली वस्त वहाँ के बहुत बड़े शायर थे, तो उन्होंने सिकंदर अली वस्त के सामने बैठकर कहा पर क्या उर्दू में तमाम मौजूद पर अशार मिलते हैं, तो उन्होंने कहा बाजू प्रोफेसर बैठा उससे पूछे मुझसे क्या पूछते हो, तो फौरन क्या उन्होंने कि अगर कोई रियाजी पर कोई शेर है, तो मैंने फौरन कहा एक मजाकिया शायर का लिखा हुआ है, हर मासू हमारे रियाजी में माहिर के दायरे बनाकर हुए घर से बाहर, मेरे इश्क में उतर ढूंढते हैं जो दे दे मुनाफा वचन ढूंढते हैं, रियाजी इश्कतर दायरा बुरे मैथमेटिक्स चले। यानी का मतलब ये कि गजल की शायरी कोई भी ये समझता है कि लंगड़ा की शायरी एक दौर में ये समझा जाता था नज्म आगे बढ़ गई गजल उसका मुकाबला नहीं कर सकती, लेकिन आज की गजल फिर नए दौर के तकाजों को लेकर, जैसे अभी मैंने एक तिश्ना लब का जिक्र किया और उसी तरह पतंग की सरहदों पर शेर कहा, तो इससे कुछ लाभ होता है कि सियासी मामला सामाजिक मामला माशरती मामला आयनी मामला और उसके साथ साथ हर इंसान की खसूसियात को गजल से समझने का अंदाज आ गया। गजल के काफिले या अदीब तंग दामानी का शिकार नहीं है, उसमें वुसअत है और जितने आप काफिले तलाश करेंगे उतनी आपकी गजल ताज़ा और तवाना और लोगों में फायदे का जरिया बने, वुसअत का जरिया बने, लोगों को आप सुन कर या लोग सुनकर उसकी दाद देंगे। हाजरीन ग्राम मुमताज़ दानिश की शायरी ना रिवायती है ना कदीम है और जदीद भी नहीं है, मैंने बताया जदीद के तहत जो जो बातें आ गई हैं उनकी शायरी में एक चीज़ नहीं है, ना दिल्ली की गज़ल है ना दिल्ली गज़ल ना किसानी गज़ल है ना जो आज़ाद गज़ल है, गज़ल वो गज़ल है जो हमारे असलाफ ने विरसे में हमको दिया है। मैं मुबारकबाद देता हूँ मुमताज दानिश को कि वो विरसे की हिफाजत करने वाले और उस विरसे को दूर तक पहुँचाने के अलम बरदार है, ऐसे शायरों की आज रात विरसे से दूर होता जा रहा है, माँ बाप से बच्चे दूर होते जा रहे हैं और हम अपने विरसे को बचाने में नाकाम है, लेकिन हमारे शहर का एक ऐसा शायर
जिसने गजल की विरासत को कबूल किया और उसे को बरतते हुए नई नस्लों तक पहुंचाने का कारनामा अंजाम दे रहा है। ये दर हकीकत बहुत बड़ा कारनामा है मुमताज दानिश का, जिसका जितना जाए इस्तेमाल करें वो कम है। जैसा कि मैंने कहा, वो उम्र में, तजुर्बे में, हर मामले में मुझसे बड़े हैं। वजह ये मैं भी उस्ताद हूँ, प्राइमरी स्कूल के उस्ताद से लेकर यूनिवर्सिटी के उस्ताद के तक, और आपने बच्चों को तालीम दी, तालीम से आरास्ता किया, ख़ास तौर पर पुराने शहर के मदारिस के आज से 30 साल पहले के आप बताए देखिए, 12% 13% 15% से आगे नहीं बढ़ते। मुसलमान बच्चे या तो मैथमेटिक्स में या तेलुगु में या साइंस में पढ़ जाते, ऐसे तलबा ऐसे तालिबात जो इम्तिहान में नाकाम होते थे, उनके ग्रुप बनाकर उनको दर्श देकर उनको इम्तिहान में कामयाबी तक पहुंचाने के लिए मुमताज दानिश की ये सलाहियतों का इकरार होना चाहिए। और बल्कि उर्दू अकादमी को चाहिए पुराने शहर में मदरसों का नतायज का तनासुब जो बड़ा, उसकी वजह एक तो मुमताज दानिश, दूसरे मेरे उस्ताद मोहतरम जियाउल्लाह अख्तर, पूरे पुराने शहर में ये दोनों शख्सियतें हर जगह मौजूद, हर जगह क्लासेस चला। और कभी मैं साइकिल पे हूँ, कार आ जाए, ये ख्वाहिश है। अगर बच्चे, अगर 50 बच्चे हैं, 10 बच्चे फीस दे रहे हैं, 40 बच्चे फीस नहीं दे रहे हैं, तो ये कभी उन्होंने सोचा नहीं कि 40 फीस नहीं दे रहे हैं। ये कुछ करने और तालीम से आरास्ता करने का जज्बा है, जिसके नतीजे में पुराने शहर का तालीमी मेरा बदला हो रहा है। ये काम भी, ये सोशल वर्क भी, तालीम से आरास्ता करके बच्चों को इम्तिहानों में कामयाबी दिलाने के कामनामे भी गजल की शायरी के साथ साथ एक अमली अकदाम भी आपने किया, जिसके लिए आज हम यहाँ जमा होकर उनकी खिदमत में सिपाह गुजार हैं कि उन्होंने अपनी खिदमत को राह अल्लाह इस्तेमाल किया, पैसा कमाने के लिए नहीं। आज कितने इदारे हैं, करोड़ा का पैसा चल रहा है, लोग कारों में घूम रहे हैं, हम अभी वही। एक साहब ने मुझसे पूछा कि साहब आपके पास कार है, मैंने कहा कि मैं चौक पाया नहीं, दो पाया रहना भी पसंद करता। तुम्हारा कहने का मतलब ये भाइयों, आज के दौर में ऐसी खिदमत करने वाली शख्सियतों का योगदान होता जा रहा है, ऐसे अशखास का इस्तेमाल करना, उनकी तहनीत पेशना दर हकीकत नई नस्ल को आगाही देना है कि हमारे साथ ऐसे लोग रहे हैं, आने वाली नस्लों में ऐसे लोगों को पैदा करने की जरूरत है। आप लोग जानते हैं कि एक प्रोफेसर स्टेज पर ठहर जाए तो उसका एक घंटा पूरा होता है, हमारी पेशे की मजबूरी है। मैं मजीद वक्त लिए बगैर दिल की गहराई से और आप तमाम हजरात की मौजूदगी में अल्लामा एजाज फर्रुख की जो है सरकर्दगी में न सिर्फ मुमताज दानिश को अपने कारनामों की वजह से मुबारकबाद देता हूँ, और आपने जो भी काम किया, राह अल्लाह किया, इसलिए इसका पूरा सवाब आपको आखिरत में मिलने वाला है। और आपके ज़ौक की तकमील आपने शायरी के जरिए की, गजल के जरिए की, जो हमारे अदब का विरसा है, हमारे विरसे की हिफाजत के लिए हम आपके न सिर्फ सिफात गुजारे हैं बल्कि दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश करते हैं। शुक्रिया, बेहद शुक्रिया, खुदा हाफिज़।